देखो उजेईर बीकेट फाइंका जो मैंने बीकेट रे अप्लाई करते से एडमिट कार्ड बाहरी आसी। तो जदि आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर वीडियो को स्किप न करके देखो आज्ञा दयाकोरी आज्ञा लाइक और सब्सक्राइब प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दिंतु। गूगल क्रोम ओपन करूँ से ujei.nic.in टाइप करके देन सर्च बटन में क्लिक करूँ। क्लिक कलापर आपको डिस्क्रिप्शन लिंकटा मुझे देदेवी। ये लिंक को कॉपी कर नौची ये आपको डिस्क्रिप्शन में लिंकटा देदेवी। तो आप देखुए यहाँ उजेईर ऑफिशियल साइट। तो यार इंटरफेसटा देखिपे। तो ये देखो मुझे कॉपी कर नौची साइटर लिंकटा को। तो यहाँ आपको डिस्क्रिप्शन में देदेवी। डिस्क्रिप्शन जाए आप डायरेक्ट ओपन करेंगे साइटा। तो ये तल को स्क्रॉल करूँ। स्क्रॉल कलापर देखिए तले आपन को रैंक कार्ड भी पब्लिश हो जाए। आप रैंक कार्ड डाउनलोड करेंगे। रैंक कार्ड वीडियोटा डिस्क्रिप्शन में देदेवी। आप देखिए डाउनलोड एडमिट कार्ड बीकेट उजेई 2021 रैंक कार्ड पाई आज्ञा मुझे तो आप से वीडियो लिंक देदेवी डिस्क्रिप्शन में। आपड़ से आप क्लिक करके रैंक कार्ड वीडियोटा देखिपारे। रैंक कार्ड केमी डाउनलोड करेंगे जो रैंक कार्ड डाउनलोड करने चाहूँगी मैंने। तो बीकेट जो लिखाई बीकेट उजेई 2021 तो क्लिक करिया आगु आज्ञा लाइक सब्सक्राइब प्लीज आज्ञा कर दिंतु। तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब टी करदे आमको टे मनोबल बढ़ो। तो देखो से क्लिक कलापर एमती इंटरफेस शो कर। शो कलापर आपण लॉगिन आईडी जमीती सॉरी एप्लिकेशन नंबर आउ पासवर्डटा हूँ आप डेट ऑफ बर्थटा आप जमीती आप जहाँ डेट ऑफ बर्थ थी जी 1 थी आगुरी 0 लगे जदि मास 3 थी आगुरी 0 लगे। तो टाइप कलापर आपको एमती गोटे इंटरफेस पलि आसो। इंटरफेस पर क्लिक और डाउनलोड तले लिखाई थो से डाउनलोड कर क्लिक करके आप एडमिट कार्ड टी डाउनलोड करेंगे। देखो एडमिट कार्ड डाउनलोड हो डाउनलोड रे क्लिक करके आप ये एडमिट कार्डटा शो कर। देखो ये एडमिट कार्ड शो कर। तो आप प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दिंतु। एमती एडमिट कार्डटा डाउनलोड कर दिंतु।